हेलो एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू द चैनल, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, अपने घर पे होंगे, सुरक्षित होंगे। गाइस आज मैं आया हूँ होंडा के सर्विस सेंटर पे अपनी बाइक को लेकर, क्योंकि गाइस इस बाइक से चेन से नॉइज़ आ रहा था, तो मैकेनिक को दिखाने आए हैं। और मैकेनिक भाई कह रहे हैं कि इसके चेन में थोड़ा ल्यूब डालना होगा तो सही हो जाएगा। तो मार्केट से मैं लेकर आ गया यह रोल ऑन का चेन ल्यूब, जिसका प्राइस मुझे 160 रुपया पे करना पड़ा, आप देख सकते हैं। चलिए गाइस अब करते हैं चेन को ल्यूब और चेन नॉइज़ को करते हैं ख़त्म। हाँ तो भैया पकड़िए ल्यूब और चेन को पूरा नहला दीजिए। भैया कह रहा है कि चक्का को हाथ से घुमाने के लिए, लेकिन मैंने कहा कि करते हैं इंजन को स्टार्ट और घुमा देते हैं इंजन से ही। तो आप मारिए ल्यूब और हम करते हैं बाइक को स्टार्ट। हाँ तो भैया चेन को अच्छी तरह से ल्यूब कर दिया गया है और नॉइज़ भी ख़त्म हो चुका है। तो करते हैं बाइक को पैक। और गाइस वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक, और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा गाइस। मिलते हैं किसी अच्छे टॉपिक के साथ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।